Hi students, I'm Dr. Prabhat and today we are going to learn about Arthropoda phylum. So let's start. The first thing, the word arthro suggests jointed and poda suggests appendages. So they have jointed appendages, hence the name has been given Arthropoda. Okay, it's a diagram of NCRT and मैंने बार बार बोला है that NCRT diagram is important because NCRT has habit to ask the diagram directly from the this need habit to ask the diagram directly from the NCRT. ठीक है, so locust butterfly then scorpion and prawn they all are the example of arthropoda. Let's go. The first thing why the name has been given Arthropoda, already you have told me that because of jointed appendages it has been named so. Next, it is the largest phylum of Animalia kingdom and NCRT says that two-thirds of the named species on earth is present in the Arthropoda. In fact, if the question says largest class of Arthropoda, then also and the answer will be Insecta. And the Insecta is what? Insecta is the class of this phylum only, the Arthropoda phylum only. Okay, next we have habitat. They are universal means few of them are aquatic, kuch pani mein rehte hain, and kuch terrestrial hain, yani land pe rehte hain, terrestrial na? few of them are parasite also and they are colonial and gregarious. Now what is the difference between colonial and gregarious? One thing you have to know that gregarious means the individual of group are not helping each other. Gregarious, na? And what is colonial means they are helping each other. फॉर एग्जाम्पल ह्यूमन, आप देखते हैं ह्यूमन दे लिव इन कॉलोनी, हम कॉलोनियों में रहते हैं और हम जरूरत पड़ने के पर एक दूसरे की मदद करते हैं. सो दे हेल्प इन कॉलोनियल द इंडिविजुअल्स आर हेल्पिंग ईच अदर. ठीक है, ये नाउ बॉडी पार्ट की जब हम बात करते हैं देन मोस्ट ऑफ देम हैव थ्री पार्ट इन देयर बॉडी. दे हैव हेड, दे हैव थॉरिक्स एंड दे हैव एब्डोमेन. सो हेड, थॉरिक्स and abdomen, three part, most of them you will see that two class, Insecta and Diplopoda. This is the ID, identity card of this Arthropoda phylum. Yaad rakhne ka tarika, Insecta and Diplopoda, two classes have three body part, head, thorax and abdomen, whereas rest of the member of this phylum, isme kya ho raha hai, instead of head and thorax being as a separate entity, they have fused together to form cephalothorax. Cephalo word, as the word suggests, cephalo means head, thorax means thorax. So cephalothorax, and then you have abdomen, so except the class Insecta and Diplopoda, rest of the class have two segment in the body, cephalothorax and abdomen. Okay, now we are going to symmetry. They have bilateral symmetry, level of organization, they have organ system, level of organization, germ layer, they are triploblastic, body cavity, we all know that cyzocoelomic, what is cyzocoelomic? It's the type of eucoelomic animal, already we have done. And hemocoel, what is this? Now heme word stands for blood and the cell word is for coelom. So most of the body cavity is filled up with blood, and so we'll see that in their circulatory system they have open type of circulatory system, means blood is flowing into the body cavity or body sinuses. ठीक है जी, नाउ वी आर कमिंग टू बॉडी कवरिंग. बॉडी कवरिंग का यहाँ भी एक पॉइंट था जो कि मैंने छोड़ दिया था इंटेंशनली. देखो, दिस इज काइटिनस एक्जोस्केलेटन, मींस दे हैव द कवरिंग ऑफ काइटिन. व्हाट इज काइटिन? काइटिन इज द पॉलीमर ऑफ NAG. व्हाट इज NAG? NAG इज एनएसिटाइल ग्लूकोसामाइन.
है ना। यदि आप ग्लूकोज, हम बायोमोलिक्यूल में देखेंगे, ग्लूकोज के एक OH को हटा के एसिटाइल ग्रुप लगा दिया और एक H को हटा के, एक H को हटा के वहाँ NH2 लगा दिया। सो दिस इज नोन एज एन एसिटाइल ग्लूकोसामाइन, ठीक है। सो नो, अमाइन पे किया है तो फर्स्ट OH को हटा के आपने आपने अमाइन ग्रुप लगाया है और एक अमाइन के एक H को हटा के आपने एसिटाइल ग्रुप लगाया है। दिस इज एन एसिटाइल ग्लूकोसामाइन, हम बायोमोलिक्यूल में डिटेल में देखेंगे। यहाँ पे आपके लिए सिर्फ इम्पॉर्टेंट ये है जानना कि काइटिन इज द पॉलीमर ऑफ NAG एन एसिटाइल ग्लूकोसामाइन, ठीक है। एक चीज और आप देखें दैट काइटिन व्हेन कंबाइन विथ प्रोटीन, सम ऑफ द प्रोटीन, नाउ इट इज नोन एज क्यूटिकल, नाउ इट इज नोन एज क्यूटिकल। सो व्हेन यू सी द NCERT एनिमल किंगडम, द लास्ट पेज ऑफ द NCERT एनिमल किंगडम सेज दैट द बॉडी इज कवर्ड विथ क्यूटिकल। व्हाट इज क्यूटिकल? क्यूटिकल इज काइटिन प्लस प्रोटीन एंड इट्स अ हार्ड स्ट्रक्चर इट्सेल्फ, ठीक है। सो क्यूटिकल, नाउ दे आर एग्जाम्पल ऑफ मेटामेरिक एनिमल्स, आपको याद आ रहा है? विच ऑल आर द एग्जाम्पल ऑफ मेटामेरिज्म? एनिलीडा, यस, एनिलीडा एग्जाम्पल ऑफ मेटामेरिज्म। ऑर्थोपोडा, यस, एंड नेक्स्ट वर्ड कॉर्डेट। तीन आपको याद रखना है कि ये तीनों मेटामेरिक एनिमल्स के एग्जाम्पल हैं जिनकी बॉडी सेगमेंटेड है, रेस्ट ऑल आर अनसेगमेंटेड और दे आर नॉट मेटामेरिक। हाँ, वन स्यूडो मेटामेरिक एग्जाम्पल क्या पढ़ा था आपने? टेपवर्म, है ना, प्लैटीहेलमिंथस। चलिए GIT पे आते हैं, दे हैव कंप्लीट GIT, दैट इज दे हैव माउथ एंड एनस, एंड GIT हैव फोर गट, मिड गट एंड हाइंड गट। सो GIT हैव फोर गट, मिड गट एंड हाइंड गट। Now the foregut is known as stomodium, midgut is known as mesenteron, and hindgut is known as proctodium. So it's the other name of this GIT के part का, है ना, दूसरा नाम है। Breathing and exchange of gases, ध्यान से सुनिए इस बात को, exchange of gases. We will see that there are 7 classes, 7 class होते हैं इस phylum में, but of course all of them are not important, so we are writing only about the important one. सो वन ऑफ द क्लास इज इंसेक्टा। इंसेक्टा के लिए ब्रीदिंग कैसे हो रहा है, एक्सचेंज ऑफ गैसेस कैसे हो रहा है? ट्रेकियल सिस्टम, है ना, ट्रेकियल सिस्टम से। नेक्स्ट वी हैव, इंसेक्टा के बाद नेक्स्ट वी हैव एरेक्निडा, है ना। एरेक्निडा में कैसे हो रहा है? बुक लंग से, ठीक है। एंड नेक्स्ट वी हैव क्रस्टेशियन। क्रस्टेशियन में कैसे हो रहा है? क्रस्टेशियन में कैसे हो रहा है? एंटीनरी ग्लैंड और ग्रीन ग्लैंड, है ना, इनसे हो रहा है। नाउ वन थिंग विच वी हैव टू रिमेंबर दैट व्हाट इज दिस बुक लंग एंड दिस क्रस्टेशियन में वी हैव नॉट एंटीनरी ग्लैंड, इट्स एक्सक्रीटरी सिस्टम। क्रस्टेशियन में वी हैव बुक गिल्स, है ना, बुक गिल्स। व्हाट इज द वर्ड गिल बुक सजेस्ट, है ना, बुक वर्ड का क्या मतलब है? ट्रेकियल सिस्टम हम कॉकरोच में पढ़ेंगे, इट्स अ ट्यूब लाइक सिस्टम, इट्स गोइंग थ्रू आउट द बॉडी। एरेक्निडा में बुक लंग। नाउ द लंग सजेस्ट दैट इट्स अ सर्फेस विच इज हेल्पिंग इन गैसियस एक्सचेंज, इट्स अ सर्फेस विच इज हेल्पिंग इन गैसियस एक्सचेंज। नाउ वन सर्फेस, ऐसा दूसरा सर्फेस बनाओ, फिर आप तीसरा सर्फेस बनाओ, फिर चौथा सर्फेस बनाओ, तो ऐसे कई सर्फेसेस एक साथ अरेंज हैं, तो ऐसा लग रहा है दैट यू आर हैंडलिंग अ बुक विथ मैनी पेजेज। एंड व्हाट इज ईच पेज डिनोट्स वन ऑफ सर्फेस, द सर्फेस विच कैन एबल टू एक्सचेंज द गैस ऑन द लैंड, सो दिस इज बुक लंग। सिमिलरली व्हाट इज बुक गिल्स? गिल्स मीन्स द सर्फेस विच हैव कैपेबिलिटी टू एक्सचेंज द गैस ऑन inside the water, and if there are again multiple such surfaces they are arranging together, then if you will handle such many surfaces together, it seems that it's the pages of a book, and hence they have been known as book gills. So I hope I am very much clear about the book lung and book gills. So next we are going on to circulation. Circulation ke baare mein suno, already aapne mujhe bata diya tha that they have ओपन टाइप ऑफ सर्कुलेशन। जब हम कॉकरोच देखेंगे तो आप देखेंगे कॉकरोच में दैट डॉर्सली वी हैव 13 चैम्बर्ड हार्ट। सो डॉर्सली दे हैव हार्ट, 13 चैम्बर्ड इज स्पेसिफिक फॉर कॉकरोच, इट्स नॉट इन ऑल। सो डॉर्सली दे हैव हार्ट ओपन टाइप। रिपीटेडली आस्क्ड क्वेश्चन विच नाउ आई एम गोइंग टू राइट दैट
respiratory pigment is absent. Now what is respiratory pigment? In human, respiratory pigment is hemoglobin, and we know the function of hemoglobin. It carries oxygen, and since respiratory pigment is absent, bar bar aane wala question that circulation has no role in transportation of gases. Circulation have no role in transportation of gases. ठीक है, सर्कुलेशन हैज नो रोल इन ट्रांसपोर्टेशन ऑफ गैसेज. फ्यू ऑफ देम हैव रेस्पिरेटरी पिगमेंट. एक्सेप्शन इज देयर. फॉर एग्जाम्पल, क्रस्टेशियन हैव हीमोसाइनिन, है ना. हीमोसाइनिन हैव कॉपर एज द पिगमेंट. सो दिस क्रस्टेशियन हैव हीमोसाइनिन. ठीक है, सर्कुलेशन में इतना काफ़ी है. नेक्स्ट वी आर गोइंग ऑन टू एक्सक्रीटरी सिस्टम. एक्सक्रीटरी सिस्टम की जब हम बात करते हैं, एक्सक्रीटरी सिस्टम की, तो सुनो फिर से. इंसेक्टा की यदि हम बात करें, इंसेक्टा क्लास की, तो इंसेक्टा हैव मेल्फीजियन ट्यूब्यूल. नाउ व्हाट इज मेल्फीजियन ट्यूब्यूल, वो हम देखेंगे जब हम कॉकरोच पढ़ रहे होंगे. हैव यूरिकोज ग्लैंड, ऑल्सो वील डू दिस इन कॉकरोच. देन वी हैव फैट बॉडीज, ये भी कॉकरोच में हम देखेंगे. दे ऑल आर हेल्पिंग इन द एक्सक्रीशन. इन विच क्लास? इन इंसेक्टा. सिमिलरली वी हैव क्रस्टेशियन क्लास. क्रस्टेशियन हैव वॉट? क्रस्टेशियन हैव एंटीनरी ग्लैंड, जो पीछे हमने गलती से लिख दिया था. इन केस ऑफ रेस्पिरेशन इट्स एक्सक्रीटरी ऑर्गन. नाउ व्हाट इज एंटीनरी ग्लैंड? सपोज इट इज अ इंसेक्ट. ये कोई इंसेक्ट को देख रहे हैं आप, आगे से थोड़ा और अच्छे से बनाएं. ये कोई इंसेक्ट का हेड देख रहे हैं आप, और ये एंटीना है. सो द ओपनिंग इज नियर द एंटीना, हैंस इट इज नोन एज एंटीनरी ग्लैंड. एंड एट द पॉइंट ऑफ ओपनिंग, जहाँ भी ओपनिंग है वहाँ पे देयर इज ग्रीन पिगमेंट, हैंस इट इज ऑल्सो नोन एज एंटीनरी ग्लैंड इज ऑल्सो नोन एज ग्रीन ग्लैंड. वाई ग्रीन ग्लैंड? बिकॉज देयर इज ग्रीन पिगमेंट एट द ओपनिंग ऑफ एंटीनरी ग्लैंड. नेक्स्ट वी हैव एरेक्निडा. एरेक्निडा विल सी द एग्जाम्पल ऑफ एरेक्निडा इज स्कॉर्पियन, टिक, माइट एंड स्पाइडर. फोर इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल बार बार क्वेश्चन में आता है एरेक्निडा. दे हैव वॉट? दे हैव कॉक्जल ग्लैंड फॉर एक्सक्रीशन. एंड वॉट इज दिस कॉक्जल ग्लैंड? विल सी इन कॉकरोच दैट द लिम्ब ऑफ कॉकरोच हैव फाइव सेगमेंट विच इंक्लूड कॉकजा ऑल्सो. सो सिंस इट्स ओपनिंग इज नियर द कॉकजा के पास ही जाके खुल रहा है, हैंस इट इज नोन एज कॉकजल ग्लैंड, है ना. सो एक्सक्रीटरी सिस्टम क्लास वाइज इंसेक्टा में अलग, क्रस्टेशियन में अलग, एंड एरेक्निडा में अलग. एंड वॉट दे आर एक्सक्रीटिंग? इफ इन वाटर दे आर एक्सक्रीटिंग अमोनिया, एंड इफ इन ऑन लैंड देन इट इज यूरिक एसिड, है ना. याद रखना है यूरिक एसिड बार बार आता है. मोस्ट ऑफ द इंसेक्टा आर यूरिकोटेलिक. ठीक है जी. चलिए, लोकोमोशन आपने बोला, दे हैव अपेंडेजेस विथ फाइव सेगमेंट, है ना. दे हैव विंग्स ऑल्सो. सुनो, दिस इज द थॉरेक्स एंड दिस इज द एब्डोमेन. नाउ थॉरेक्स हैज ऑल्सो बीन डिवाइडेड टू थ्री पार्ट. थॉरेक्स हैव ऑल्सो थ्री पार्ट, प्रोथॉरेक्स, मीजोथॉरेक्स एंड मेटाथॉरेक्स. थॉरेक्स ऑल्सो हैव थ्री पार्ट, प्रोथॉरेक्स, मीजोथॉरेक्स एंड मेटाथॉरेक्स. अब ध्यान से सुनो, वन पेयर ऑफ विंग इज प्रेजेंट एट द लेवल ऑफ मीजोथॉरेक्स, हैंस इट इज नोन एज मीजोथोरेसिक विंग. एंड द अदर पेयर ऑफ विंग इज प्रेजेंट एट द मेटाथॉरेक्स, हैंस इट इज नोन एज मेटाथोरेसिक विंग. इनफैक्ट द फोर विंग इज द मीजोथोरेसिक एंड हाइंड विंग इज द मेटाथोरेसिक. सो थॉरेक्स के किस पार्ट में, उस बेसिस पे आपने इसका नाम दे दिया. अब दोनों का काम देखो. The forewing is opaque and thick. Why this opacity and the thick forewing? देखो ध्यान से, this is the forewing. It is opaque and thick. देखो, अब जब भी ये रेस्ट करेंगे, मान लो ये अभी फ्लाइट के बाद आए हैं ये इंसेक्ट, अब इनको रेस्ट करना है. जब भी ये रेस्ट करेंगे तब क्या होगा? This is the head, this is the thorax, this is the abdomen. Now they will fold the wing. So the wing will come to this side, पीछे आ गया, है ना, hind wing. And now if you see the forewing, this forewing will come and will cover it. So the function of forewing is not related with flight. The function of forewing is to protect the hind wing. So hind wing का main function क्या? इसका main function flight से related है, which is thin and transparent, and it is helping in flight. ठीक है जी.
नर्वस सिस्टम ऑलरेडी हमने कई बार डिस्कस किया, कॉर्डेट और नॉन कॉर्डेट में जब हम डिफरेंस देखते हैं, नॉन कॉर्डेट और कॉर्डेट में जब हम डिफरेंस देखते हैं तो हम बोलते हैं कॉर्डेट। अपने बारे में सोचो, वी हैव हाउ मेनी ऑफ स्पाइनल कॉर्ड, वी हैव सिंगल स्पाइनल कॉर्ड, इट्स डॉर्सल और वेंट्रल, इट्स डॉर्सल, पीछे को डॉर्सल बोलते हैं आप, एंड इट्स हॉलो और सॉलिड, इट्स हॉलो। और यही जब नॉन कॉर्डेट की बात हम करेंगे सब कुछ उल्टा हो जाएगा, सब कुछ उल्टा, दे हैव टू स्पाइनल कॉर्ड, दे हैव वेंट्रल स्पाइनल कॉर्ड, है ना, एंड इट्स सॉलिड, सो टू वेंट्रल एंड सॉलिड, है ये टू वेंट्रल एंड सॉलिड, एंड अ रिंग इज देयर विच इज एक्टिंग एज अ ब्रेन, हैंस वी से दैट सिफिलाइजेशन इज प्रेजेंट। ठीक है, वन थिंग विच दे आर राइटिंग कंपाउंड आई, स्टेटोसिस्ट वी ऑल नो इट्स फॉर बैलेंसिंग, वन थिंग विच वी हैव टू सी इज कंपाउंड आई। नाउ व्हाट इज दिस कंपाउंड आई, देखो कंपाउंड आई, देयर आई इज मेड अप ऑफ मल्टीपल स्मॉल स्मॉल हेक्सागोनल सेगमेंट, हेक्सागोनल सेगमेंट कितने होते हैं ये हेक्सागोनल सेगमेंट यूनिट्स 2000, एंड ईच यूनिट इज नोन एज ओमेटीडिया, ओमेटीडिया। ठीक है, अब नाउ ईच ऑफ दिस यूनिट सपोज दिस इज वन ओमेटीडिया, ईच यूनिट हैव देयर ओन न्यूरॉन, उनके खुद का न्यूरॉन होता है। तो आप देखो यदि हर यूनिट के पास अपना न्यूरॉन है, हर यूनिट के पास अपना न्यूरॉन है, तो वो ब्रेन के पास जाने के बाद, ब्रेन के पास जाने के बाद अपना इनपुट दे रहा है, सो दे आर हाईली सेंसिटिव। वाई सेंसिटिव, इवन स्मॉल अमाउंट ऑफ फ्लिकरिंग कैन बी सेंस्ड बाई देम, है ना। मान लो मैं आपको एग्जाम्पल दूँ, सपोज दिस इज द कंपाउंड आई, इसमें कई आपके छोटे छोटे सेगमेंट हैं, है ना। अब देखो सामने कुछ भी फ्लिकरिंग होगा, इतने लोग बैठे हुए हैं, कोई ना कोई सेंस कर ही लेगा और ब्रेन को बता देगा। बट द प्रॉब्लम इज दैट ब्रेन इज नॉट सो डेवलप्ड, ब्रेन कैन नॉट आइडेंटिफाई कि सामने से जो लाइट आ रहा है वो इससे आ रहा है या यहाँ एक बगल में एक कुछ और रखा है इससे आ रहा है, उसे समझ नहीं आ रहा ब्रेन को। सो ब्रेन इज नॉट एबल टू इंटीग्रेट, सो द सेंसिटिविटी इज हाई बिकॉज सो मेनी ओमेटीडिया टू सेंस, बट द रिजोल्यूशन इज लो। वाई रिजोल्यूशन इज रो बिकॉज ब्रेन इज नॉट सो डेवलप्ड। व्हाट इज रिजोल्यूशन, रिजोल्यूशन इज कैपेबिलिटी ऑफ ब्रेन टू से दैट इधर इट्स अ सेम ऑर्गेनिज्म और इट्स अ डिफरेंट ऑर्गेनिज्म, है ना। सो दिस इज रिजोल्यूशन, वाई इट्स लो बिकॉज ब्रेन इज नॉट सो डेवलप। हाँ, डिटेल हम करेंगे कंपाउंड आई का जब हम कॉकरोच देख रहे होंगे, अभी के लिए बस आप इतना याद रखो। रिप्रोडक्शन देखो, रिप्रोडक्शन के लिए हम अलग से देखेंगे, रिप्रोडक्शन वी विल सी, लेट्स रिवाइज वॉट एवर वी हैव डन। रेस्पिरेशन बाई गिल्स, ट्रैकियल सिस्टम, बुक लंग एंड बुक गिल्स, सर्कुलेटरी सिस्टम ओपन टाइप, हीमोलिम्फ इज द ब्लड को हम यहाँ हीमोलिम्फ बोल रहे हैं जो कि एज ए ब्लड काम कर रहा है, हीमोसाइनिन प्रेजेंट इन सम, एंड देन देर इज डॉर्सल हार्ट, एक्सिटरी सिस्टम एंटीनरी ग्लैंड, कॉक्सल ग्लैंड, मेल्फिजियन ट्यूबुल्स, नर्वस सिस्टम ब्रेन, डबल सॉलिड मिड वेंट्रल नर्व विथ पेयर ऑफ गैंग्लियन। ये नाउ वी आर कमिंग टू रिप्रोडक्शन, रिप्रोडक्शन सेक्सुअल डायमॉर्फिज्म प्रेजेंट मीन्स यू कैन आइडेंटिफाई दैट विच इंडिविजुअल इज मेल एंड विच वन इज फीमेल, देन फर्टिलाइजेशन इज इंटरनल एंड फ्यू ऑफ देम इफ दे आर एक्वेटिक देन एक्सटर्नल, मोस्टली ओवीपेरस, स्कॉर्पियन इज वन एग्जाम्पल वेयर दे आर विवीपेरस, डेवलपमेंट मे बी डायरेक्ट और इनडायरेक्ट, वी विल सी इफ इनडायरेक्ट वी विल कॉकरोच में एनसीईआरटी इज राइटिंग दैट इट्स पोरोमेटाबोलस, वट इज पोरोमेटाबोलस हमें देखना है, वट इज पोरोमेटाबोलस, sometime parthenogenesis phenomena is found, what is parthenogenesis, in class 12th what they are saying that class 12 mein padhna hai aapko, honey bee mein kitne chromosome hote hain total 32 chromosome is present, 32 chromosome is present, ab jab iska ova banega honey bee ka kitne chromosome ho jayenge 16 because of meiosis, now if there is no fusion and this 16 is becoming male known as drone, this is known as parthenogenesis, dekho जो आपका एग है ना वो इंडिविजुअल में कन्वर्ट हो गया विदाउट फर्टिलाइजेशन, सो दिस इज नोन एज पार्थेनोजेनेसिस, है ना, फॉर्मेशन ऑफ ए न्यू इंडिविजुअल विदाउट फर्टिलाइजेशन, दिस इज पार्थेनोजेनेसिस। वही देखो इधर 16 का 16 था यह खुद का ओवा का, और 16 जो है ना वो स्पर्म से आ गया, अब ये दोनों मिल गए, फ्यूज हो गए, नाउ 32 बना, दिस 32 यदि इनको रॉयल जेली मिला तो ये क्वीन बन जाएंगे, यदि रॉयल जेली नहीं मिला तो ये वर्कर बनेंगे। नाउ व्हाट इज रॉयल जेली, हनी बी हनी को बार बार रीएजिटेट करके उसको रिफाइन करके रॉयल जेली बनाते हैं, यदि उसने इस 32 वाले को दिया तो क्वीन बनेगी, यदि नहीं दिया तो वर्कर बन जाएंगी। ध्यान से सुनना ना व्हाट एनसीईआरटी सेइंग, एनसीईआरटी सेइंग दैट द मेल हैव grandfather, they don't have father, देखो mother से direct आए, they don't have father but they have grandfather, they have nana ji, means ये जो honey bee है इसको बनाने के लिए भी तो कभी 16 sperm और 16 ova मिले होंगे,
So this sperm and ova, this sperm, this is the nanaji of this stone. So they have the grandfather but they don't have the father. है ना, ये आपको एनसीईआरटी समझा रही है. सो दिस इज पार्थेनोजेनेसिस, मीन्स जो आपका ये है इंडिविजुअल है विदाउट फर्टिलाइजेशन बन गया. इट इज वन ऑफ द एग्जांपल वेयर सेक्स इज बीइंग डिटरमाइंड बाय नंबर ऑफ क्रोमोसोम. ठीक है जी, सो इसको आप ध्यान रखना. वाई अर्थोपोडा वर सो सक्सेसफुल ऑन लैंड, वाई वी आर सेइंग दैट 2/3 ऑफ द इंडिविजुअल नेम्ड स्पीसीज ऑन द अर्थ इज अर्थोपोडा. वाई, बिकॉज ऑफ 3 रीजन. वन, दे हैव द प्रोटेक्टिव कवरिंग, दे हैव द लेग एंड दे हैव द विंग बाय विच दे कैन फ्लाई, दे कैन एस्केप, दे कैन रन अवे फ्रॉम वन प्लेस टू अदर प्लेस. सो दीज 3 आर द मेन रीजन है ना वाई दे आर द मोस्ट सक्सेसफुल इन्वेडर ऑन द लैंड. नाउ इनडायरेक्ट डेवलपमेंट, देखो डेवलपमेंट हो सकता है ना डायरेक्ट हो या इनडायरेक्ट. आपने मेरे को बोला डायरेक्ट इज ऑल्सो नोन एज ए मेटाबोलस. एग्जाम्पल सिल्वर फिश है ना, एग्जाम्पल सिल्वर फिश इज द वन ऑफ द एग्जाम्पल ऑफ अर्थोपोडा और उनमें कोई लार्वा नहीं होता तो डायरेक्ट. इनडायरेक्ट कैन बी होलो मेटाबोलस, कैन बी पोरो मेटाबोलस, कैन बी हेमी मेटाबोलस. पोरो मेटाबोलस के बारे में आपने मुझे बताया था कि एनसीईआरटी ने दिया है, कॉकरोच में मिलता है एंड इट्स वेरी इंपॉर्टेंट टू नो बिकॉज एनसीईआरटी ने इसको मेंशन किया है. देखो व्हाट इज दिस पोरो मेटाबोलस. देखो यदि हैबिटेट मीन्स जहाँ रह रहे हैं लार्वा एंड एडल्ट दोनों का हैबिटेट सेम हो यानी कोई डिफरेंस नहीं है. व्हाट इज दिस माइनस, माइनस मीन्स डिफरेंस एब्सेंट. देर इज नो डिफरेंट है ना, देर इज नो डिफरेंस बिटवीन लार्वा एंड एडल्ट है ना, दिस इज एब्सेंट. किस किस फॉर्म में, फीडिंग में भी कोई डिफरेंस नहीं है, जो लार्वा खा रहा है वही एडल्ट खा रहा है. हैबिटेट में भी कोई डिफरेंस नहीं है, जो लार्वा खा रहा है वो एडल्ट खा रहा है. हाँ, बट मॉर्फोलॉजी में फ़र्क है. व्हाट इज द डिफरेंस, द लार्वा इन केस ऑफ कॉकरोच हैव द रेमनेंट ऑफ विंग, दे डोंट हैव विंग. सो विंग इज डेवलप, विंग इज एबसेंट. वेयर एज एडल्ट हैव विंग, वेयर एज एडल्ट हैव विंग, एडल्ट में विंग इज प्रेजेंट है ना. सो दिस इज मॉर्फोलॉजी के लेवल पर डिफरेंस. इतना ही जाना है नीट यूजी के लिए. आप चाहें तो होलो मेटाबोलस देख सकते हैं. होलो मेटाबोलस में कंप्लीट मेटामॉर्फोसिस यानी लार्वा और एडल्ट में तीनों ही टर्म में डिफरेंस है. हैबिटेट भी दो तीनों लार्वा और एडल्ट का अलग अलग है, फीडिंग भी लार्वा और एडल्ट का अलग अलग है और मॉर्फोलॉजी भी लार्वा और एडल्ट का अलग अलग है. दिस इज नोन एज होलो मेटाबोलस. एग्जाम्पल ऑफ होलो मेटाबोलस हम देखने वाले नेक्स्ट स्लाइड में. वी हैव ए कम्प्लीट लिस्ट कि किसके लार्वा का क्या नाम है एंड दोज होल द एग्जाम्पल, वो सारे के सारे एग्जाम्पल विद द नेम ऑफ लार्वा इसके अंदर आएंगे होलो मेटाबोलस के. हेमी मेटाबोलस देखो, नाउ हैबिटेट एंड मॉर्फोलॉजी इज डिफरेंट. एडल्ट और लार्वा की हैबिटेट और मॉर्फोलॉजी तो फर्क है बट द फीडिंग इज स्टिल सेम. दिस इज व्हाट हेमी मेटाबोलस. एग्जांपल ड्रैगन फ्लाई. लेट्स सी, ये आप अपना स्लाइड रुक के देख सकते हैं, पढ़ने की कोई जरूरत नहीं. ऑलरेडी बोला ए मेटाबोलस डायरेक्ट डेवलपमेंट, देर इज नो लार्वा. एग्जाम्पल सिल्वर फिश. पोरो मेटाबोलस ओनली वन डिफरेंस दैट इज मॉर्फोलॉजी. एग्जाम्पल कॉकरोच. एग्जाम्पल कॉकरोच एंड हेयर द लार्वा इज नोन एज निम्फ. निम्फ लार्वा को यहाँ क्या बोलते हैं, निम्फ. ठीक है, कॉकरोच आपको याद रखना है. हेमी मेटाबोलस आपने बोला था कि फीडिंग इज सेम रेस्ट ऑल हैबिटेट एंड मॉर्फोलॉजी इज डिफरेंट. दिस इज व्हाट हेमी मेटाबोलस ड्रैगन फ्लाई. एंड होलो मेटाबोलस हमने देखा था कि यहाँ पे कई लोग हैं जिनको हम नेक्स्ट स्लाइड में देखने वाले हैं नेम ऑफ लार्वा के नाम पे. पहले आओ देख लेते हैं होलो मेटाबोलस के एग्जाम्पल्स यदि हमें देखने हो. दिस इज द एग्जाम्पल ऑफ होलो मेटाबोलस. होलो मेटाबोलस देखो, प्रॉन यहाँ लार्वा को क्या बोलते हैं, नोपिलस. हाउस फ्लाई लार्वा को मैगट बोलते हैं. मॉस्किटो रेगुलर, एम को उल्टा करो डब्ल्यू बन जाएगा. बटरफ्लाई कैटरपिलर. दिज ऑल आर द एग्जाम्पल ऑफ होलो मेटाबोलस. सो आई थिंक यू आर क्लियर अबाउट दिस 3 थिंग्स, पोरो होलो एंड हेम. नेक्स्ट वी आर कमिंग टू इंडोक्राइन सिस्टम. दे हैव प्रोथोरेसिक ग्लैंड एंड कॉर्पोराइलेटम. प्रोथोरेसिक ग्लैंड इज सिक्रेटिंग प्रोथोरेसिक हार्मोन वेयर एज कॉर्पोराइलेटम इज सिक्रेटिंग जुवेनाइल हार्मोन. ठीक है, इसका काम क्या है प्रोथोरेसिक हार्मोन का. प्रोथोरेसिक हार्मोन का काम है इट इंक्रीजेज द मोल्टिंग यानी ये लार्वा से एडल्ट बनने के रेट को बढ़ाएगा और इसका काम है जुवेनाइल ही रखेगा. जुवेनाइल मतलब इट डिक्रीजेज. व्हाट इट्स डिक्रीजेज, इट डिक्रीजेज द मोल्टिंग. ये लार्वा को एडल्ट नहीं बनने देगा.
ठीक है, ये सम ऑफ द इम्पॉर्टेंट एग्जाम्पल, इकोनॉमिकली इम्पॉर्टेंट इंसेक्ट एफिस वॉर्म बिग सिल्क वॉर्म लेसीफर लाइक इंसेक्ट, डिटेल हम देखेंगे नेक्स्ट वीडियो में, दैट वीडियो विल नॉट बी सो इम्पॉर्टेंट फॉर नीट यूजी, बट उसमें कुछ एक्स्ट्रा बात हम करेंगे, जो बच्चे एक्स्ट्रा पढ़ना चाहते हैं उनके लिए विल बी पुटिंग वन वीडियो विथ ओनली द एग्जाम्पल थिंग एंड द क्लासिफिकेशन थिंग, ठीक है। यहाँ पे वेक्टर एनोफ्लीज क्यूलेक्स एडिस किस क्या कौन क्या कर रहा हम देखेंगे नेक्स्ट वीडियो में। ग्रिगेरियस लोकस्ट लिविंग फॉसिल इज लिमुलस, व्हाट इज लिविंग फॉसिल ऑर्गेनिज्म विच हैव देर इज नो चेंज हैड बीन एब्जॉर्ब्ड, सॉरी मैं बता रहा हूँ वापस से, व्हाट इज लिविंग फॉसिल, लिविंग फॉसिल वैसा ऑर्गेनिज्म जिसमें कोई भी चेंज पिछले कई सालों से मिलियंस ऑफ ईयर से आप उसे ट्रेस कर रहे हैं उनके संतति को उनके जनरेशन को और आपको ऐसा कोई चेंज नहीं मिल रहा उनमें मिलियंस ऑफ ईयर में, तो आप क्या बोल रहे हैं इट्स अ लिविंग फॉसिल, कोई चेंज नहीं है, ठीक है। एग्जाम्पल ऑफ सम अदर इंसेक्ट्स देख लो, नॉट सो इम्पॉर्टेंट, फीमेल इनोफिलीज मलेरिया क्यूलेक्स फेलेरिया एडिस चिकनगुनिया, दिस इज इम्पॉर्टेंट, हाँ ये तीन याद रखना। पेरीपेटस इज आम आदमी पार्टी, व्हाट इज आम आदमी पार्टी, पेरीपेटस इज कनेक्टिंग लिंक बिटवीन एनिलिडा एंड अर्थ्रोपोडा, ठीक है जी। ये ऑलरेडी वी हैव डन एवरीथिंग, जो भी है यहाँ पे हमने कर लिया, एक ये पॉइंट नहीं किया बट नॉट सो इम्पॉर्टेंट, यू कैन लीव इट। माउथ पार्ट, यस दे हैव डिफरेंट टाइप ऑफ माउथ पार्ट, इसमें से एक क्वेश्चन जो आएगा वो ये है, कॉकरोच बाइटिंग एंड च्यूइंग बिकॉज एनसीईआरटी ने दिया है, बाकी आप देख सकते हैं, पियर्स करके सक करना, मॉस्किटो सेट्सी फ्लाई एंड बग, च्यूइंग एंड लैपिंग, व्हाट इज च्यूइंग एंड लैपिंग, लैपिंग मतलब पहले सॉफ्ट बनाया और फिर उसे अंदर लिया, ठीक है। च्यूइंग एंड लैपिंग, ठीक है, च्यूइंग मीन्स चबाना, यू नो, तो समवेयर इट इज रिलेटेड टू दिस। स्पॉन्जिंग इज दिस सॉफ्ट बना के अंदर लेना, जो मैंने आपको च्यूइंग एंड लैपिंग बनाया था, सो स्पॉन्जिंग इज पहले खाने को सॉफ्ट बनाया और फिर अंदर लिया, दिस इज स्पॉन्जिंग। च्यूइंग एंड लैपिंग इज बाहरी चीज़ों को च्यूई करके फिर अंदर लेना। साइफनिंग, सम साइफन साइफन लगा के फिर अंदर लेना, सो बटरफ्लाई इज टेकिंग द हनी और द न्यूट्रिशन बाई दिस मैथड, है ना, साइफनिंग मैथड, ठीक है। डियर फ्रेंड विल डू द क्लासिफिकेशन एंड फ्यू मोर डिटेल्स इन नेक्स्ट वीडियो, बट दैट विल नॉट बी सो इम्पॉर्टेंट फॉर नीट यू जी, नीट यू जी के जो इम्पॉर्टेंट पॉइंट्स थे ऑलरेडी हमने इस वीडियो में डिस्कस कर लिए, सो दैट्स ऑल, आई होप आपके लिए ये वीडियो यूजफुल होगा, सो प्लीज़ गो टू द चैनल, लाइक इट, सब्सक्राइब इट एंड शेयर इट विद योर फ्रेंड्स, थैंक यू।